और बर्तमान बड़ खबर पुणी आसूची पानीपाग को नहीं नुआ अपडेट। लघुचाप प्रभाव 11 जिला को ऑरेंज 12 जिला को येलो वार्निंग जारी। आज अति प्रबल छेचिब वर्षा पवन। एपटे लघुचाप सक्रिय सेपटे आग को पुणी आसूची आउ एक लघुचाप। हेलो फ्रेंड्स मु सत्य आपण देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशन स्पेशल। तबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज वीडियो रे हमें जानिबा। ता पूर्वरु वीडियो गोटे लाइक करे सहित अलग सांग साथी मानको वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तबे खनिमुत होछि लघुचाप प्रभाव रे दक्षिण ओडिसा रे प्रबल वर्षा लागि रहिछि। 11 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर 12 जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि पानीपाग विभाग। सेपटे ऑरेंज वार्निंग जारी होइतवा जिला गुड़िक हला पुरी, खोर्धा, नयगढ़, गंजाम, गजपति, कंधमाल, रायगड़ा, कलाहांडी, नवरंगपुर, कोरापुट और मालकानगिरी। येलो वार्निंग जारी कर जिला गुड़िक हला बालेश्वर, भद्रक, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, जाजपुर, ढेंकानाल, अनुगुल, बौद्ध, सोनपुर, बलांगीर और नुआपड़ा। सेहीपरि आज कलाहांडी और रायगड़ा जिला को रेड वार्निंग जारी करिछि पानीपाग विभाग। प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं चेतावनी जारी कला पानीपाग विभाग। तेबे आसंता 14 तारिख जाए राज्यर विभिन्न स्थान में वर्षा लागि रहिबो। प्रबल वर्षा जो विभिन्न नदीर जलस्तर वृद्धिर आशंका रही। विशेषकर ऋषिकुल्या, बंशधरा और नागावली नदी फुलिबार आशंका रही सतर्क रहा पानीपाग विशेषज्ञ मैंने परामर्श देइछन्ति। सेपटे आसुची बन्या स्थिति। लघुचाप प्रभाव में कंधमाल में गतकाली जारी रही लगाण वर्षा। बालीगुड़ा उपखंड क नुआ गाँ दे बोही जाइथवा पेनु नदी फुलिबार लगी। आज बिरिंदापड़ा निकट में पेनुआ नदी में वर्षा पानी नदी दुई कूल खाई माड़ी आसीथिबारु चाहू चाहू काठ पोल को भसई रही। पानीर प्रखर स्रोतरे काठ पोल भासी जाइथिबार दृश्य कैमेरा रे कैद होइछे। एही काठ पोल को दुईटी एनजीओ संस्थार सहायता स्थानीय लोक तैयारी करथिले। हेले वर्षा पानी पोल को भसई नेबारु बिरिंदापड़ा समेत बांदा बाजू, जाब्रा केत्ता और कांड्री कुटी गाँ को यातायात बंद हो जाइछे। सेपटे वज्रपात नेउछि जीवन। भयंकर वज्रपात सहित प्रबल वर्षा पाई सतर्क सूचना। घरू बाहरिबा मना। सतर्क रुहंतु एवं सावधान रुहंतु। अन्य को सतर्क कर।